ਕਿਸੇ ਨੂੰ ਫੋਨ ਕੀਤੇ ਡਰਾਏ ਕੁਛ ਅੱਜ ਘਰੇ ਨਜ਼ਰਬੰਦ ਕਰ ਲਏ ਗਏ ਬਹੁਤੇ ਆਗੂ ਵੀ ਨੌਜਵਾਨ ਵੀ ਕੁੱਟਮਾਰ ਵੀ ਕੀਤੀ ਲਾਠੀਚਾਰਜ ਵੀ ਕੀਤਾ ਨੌਜਵਾਨਾਂ ਦੇ ਉੱਤੇ ਪੱਤਰਕਾਰ ਵੀ ਉਹਦੇ ਵਿੱਚੋਂ ਰਤਨਦੀਪ ਧਾਲੀ ਵਾਲਾ ਉਹਨੂੰ ਥਾਣੇ 'ਚ ਰੱਖਿਆ ਗਿਆ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਹੀ ਆਪਣਾ ਢਿਲਮਾ ਵਾਲਾ ਮੁੰਡਾ ਉਹਨੂੰ ਵੀ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਘੇਰ ਕੇ ਰੱਖਿਆ ਗਿਆ ਹੈ ਨਾ ਤੇਰੇ ਨਾਲ ਥਲੀ ਕੀ ਵਾਪਰਿਆ ਧੱਕੇ ਵੱਜੇ ਦੇ ਤੇਰੇ ਮੈਸ ਜਿਹੜਾ ਮਾਸ ਪਾਟ ਗਿਆ ਪੈਰ ਦਾ ਹੈ ਨਾ ਸਾਰੇ ਪੰਜਾਬ ਦੀ ਪੁਲਿਸ ਸੰਗਰੂਰ ਐਂ ਛਾਉਣੀ ਬਣਾਤਾ ਪਰ ਨੌਜਵਾਨਾਂ ਨੇ ਉਹ ਸਾਰਾ ਬਾਹਣੋ ਬਾਣੀ ਹੋ ਕੇ ਵੀ ਆਏ ਆ ਵੱਟੋ ਵੱਟੀ ਪੈ ਕੇ ਵੀ ਆਏ ਆ ਪਰ ਇਹ ਇੱਥੋਂ ਇੱਕ ਸੰਕੇਤ ਹੈ ਇਹ ਗੁੱਸਾ ਹੈ ਰੋਹ ਹੈ ਸ਼ਾਇਦ ਹਲੇ ਸਾਡੇ ਮੁੱਖ ਮੰਤਰੀ ਨੂੰ ਸਮਝ ਨਹੀਂ ਪੈ ਰਿਹਾ ਕਿ ਆਹ ਉਹੀ ਜਵਾਨੀ ਆ ਬਹੁਤ ਸਾਰੇ ਲੋਕ ਤਾਂ ਇਹ ਗੱਲਾਂ ਕਰਦੇ ਆ ਵੀ ਲੱਖੇ ਸਿਧਾਣੇ ਨੂੰ ਤਾਂ ਆਪਣੀਆਂ ਵੋਟਾਂ ਦਿਖ ਰਹੀਆਂ ਵੀ ਅੱਜ ਜਿੰਨਾ ਵੀ ਇਕੱਠ ਹੋਊਗਾ ਲੱਖਾ ਸਿਧਾਣਾ ਇਹ ਸੋਚ ਕੇ ਖੁਸ਼ ਹੋਊਗਾ ਵੀ ਆਹ ਵੀ ਆਪਣੀਆਂ ਤਾਂ ਵੋਟਾਂ ਪੱਕੀਆਂ ਹੋ ਗਈਆਂ 18 ਮਾਰਚ ਨੂੰ ਅੰਮ੍ਰਿਤਪਾਲ ਦੀ ਘਟਨਾ ਵਾਪਰੀ ਹੈ ਸਭ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਬੋਲਿਆ ਕੌਣ ਸੀ ਅੱਜ ਜਿਹੜੇ ਵੱਡੇ ਵੱਡੇ ਬੰਦੇ ਬੈਠੇ ਦਾਅਵੇ ਕਰਦੇ ਆ ਨਾ ਕਿ ਅਸੀਂ ਆਏ ਹਾਂ ਫਲਾਣੇ ਵੇਲੇ ਨਹੀਂ ਬੋਲੇ ਫਲਾਣਾ ਫਲਾਣਾ ਸਾਰਿਆਂ ਦੇ ਪਜਾਮੇ ਗਿੱਲੇ ਹੋ ਗਏ ਤਾਂ ਮੈਂ ਸਹੀ ਗੱਲ ਦੱਸਦਾ ਜਿਹੜੇ ਅੱਜ ਖੱਬੀ ਖਾਣ ਬਣੇ ਫਿਰਦੇ ਆ ਜਿਹੜੇ ਕਿਸਾਨ ਆਗੂ ਸਾਡੇ ਹੈਗੇ ਆ ਇਹ ਵੋਟਾਂ ਕਰਕੇ ਇਕੱਠੇ ਹੋਏ ਆ ਆਹ ਸਾਡਾ ਨੌਜਵਾਨ ਵੋਟਾਂ ਕਰਕੇ ਇਕੱਠਾ ਹੋਇਆ ਅਸਲ ਗੁੱਸਾ ਹੈ ਇਹ ਰੋਹ ਆ ਲੋਕ ਇਹ ਕਹਿ ਰਹੇ ਵੀ ਲੱਖਾ ਸਿਧਾਣਾ ਦੂਜੇ ਆਗੂ ਨੂੰ ਵਰਤ ਰਿਹਾ ਤੁਹਾਡੇ 'ਚ ਇੰਨੀ ਸੂਝ ਹੈਗੀ ਹੈ ਜੀ ਵੀ ਲੱਖਾ ਸਿਧਾਣਾ ਤੁਹਾਨੂੰ ਨਾ ਵਰਤ ਸਕੇ ਜੇ ਅੰਦਰ ਸੀਗਾ 2-4 ਦਿਨ ਰਹਿ ਲੈਂਦਾ ਦੂਜਾ ਫਿਰ ਖੋਲ੍ਹ ਲੈਂਦਾ ਪਰ ਉਹਨੇ ਜਿਵੇਂ ਧੜਾਧੜ ਪਰਚੇ ਸ਼ੁਰੂ ਕੀਤੇ ਇਹਦੇ ਤੋਂ ਯੂਥ ਨੂੰ ਔਰ ਸਾਨੂੰ ਸਾਰਿਆਂ ਨੂੰ ਲੱਗਾ ਵੀ ਆਉਣ ਵਾਲੀ ਵਾਰੀ ਸਾਰਿਆਂ ਦੀ ਲੱਗਣੀ ਹੈ ਦੇਖੋ ਅਸਲ ਦੇ ਵਿੱਚ ਅਸੀਂ ਸਮਝਦੇ ਹਾਂ ਵੀ ਪੰਜਾਬ ਸਰਕਾਰ ਜਿਹੜੇ ਰਾਹ ਤੁਰੀ ਹੈ ਭਾਵੇਂ ਤੁਸੀਂ ਭਾਨਾ ਸਿੱਧੂ ਦੀ ਗ੍ਰਿਫਤਾਰੀ ਅਤੇ ਉਹਦੇ ਕੇਸ ਨਾਲ ਸੰਬੰਧਿਤ ਤੁਸੀਂ ਵਿਸ਼ਲੇਸ਼ਣ ਕਰੋ ਤਾਂ ਇਹ ਸਾਫ਼ ਦਿਖਾਈ ਦਿੰਦਾ ਹੈ ਵੀ ਜਵਾਨਬੰਦੀ ਦਾ ਪੈਂਤੜਾ ਲਿਆ ਪੰਜਾਬ ਸਰਕਾਰ ਨੇ ਦੇਖੋ ਉਹੀ ਮੁੱਖ ਮੰਤਰੀ ਜਿਹੜਾ ਬਿਆਨ ਲਗਾਤਾਰ ਇਹ ਦਿੰਦਾ ਰਿਹਾ ਵੀ ਜੇ ਕਿਸੇ ਨੂੰ ਤਕਲੀਫ਼ ਹੈ ਕਿਸਾਨਾਂ ਨੂੰ ਮਜ਼ਦੂਰਾਂ ਨੂੰ ਮੇਰੇ ਘਰ ਮੂਹਰੇ ਆ ਕੇ ਰੱਖੋ ਸੜਕਾਂ ਨਾ ਰੋਕੋ ਪਰ ਉਹਨੂੰ ਯਾਰ ਇਹ ਕਿਹੜਾ ਅਧਿਕਾਰ ਮਿਲ ਗਿਆ ਵੀ ਸਾਡੇ ਜਾ ਕੇ 12 ਦੇ ਮੂਹਰੇ ਸਾਡੇ ਬੱਚਿਆਂ ਨੂੰ ਪਰੇਸ਼ਾਨ ਕਰੇ ਸੋ ਬੜੀ ਵਾਜਬ ਤੇ ਜਾਇਜ਼ ਮੰਗ ਨੂੰ ਲੈ ਕੇ ਪੰਜਾਬ ਦੇ ਲੋਕ ਪੰਜਾਬ ਦੀਆਂ ਜਥੇਬੰਦੀਆਂ ਮੰਗ ਕਰ ਰਹੀਆਂ ਨੇ ਕਿ ਭਾਨਾ ਸਿੱਧੂ ਨੂੰ ਬਿਨਾਂ ਸ਼ਰਤ ਰਿਹਾਅ ਕਰੋ ਇਹ ਤਾਂ ਉੱਪਰੋਂ ਨਾ ਮੁੱਖ ਮੰਤਰੀ ਨੂੰ ਮੈਨੂੰ ਲੱਗਦਾ ਕਿ ਦੱਸੋ ਗੱਲ ਵੀ ਮੈਂ ਪਿੱਛੇ ਨਹੀਂ ਹਟਣਾ ਹੰਕਾਰ ਹੁੰਦਾ ਨਾ ਇਹ ਤਾਂ ਬੰਦੇ ਨੂੰ ਨਾ ਮੈਂ ਮੁੱਖ ਮੰਤਰੀ ਹਾਂ ਮੈਂ ਪਾਵਰ ਹਾਂ ਮਸ਼ੀਨਰੀ ਸਟੇਟ ਮੇਰੇ ਕੋਲ ਹੈ ਪ੍ਰਸ਼ਾਸਨ ਮੇਰੇ ਕੋਲ ਹੈ ਮੈਂ ਜਿਹਨੂੰ ਮਰਜ਼ੀ ਕੋਲ ਚਲਦੇ ਹਾਂ ਤੁਹਾਡੇ ਕੋਲ ਕਿਹੜਾ CCTV ਲੱਗਿਆ ਬਈ ਭਾਰਨੇ ਨੂੰ ਬਰਫ਼ 'ਤੇ ਪਾ ਲਿਆ ਕਰ ਲਿਆ ਜੀ ਤੇਜਾ ਜੀ ਨੇ DCP ਸਾਹਿਬ ਨੇ ਸਪੈਸ਼ਲੀ ਸਪਸ਼ਟੀਕਰਨ ਦਿੱਤਾ ਬੇਤੁਕੀਆਂ ਗੱਲਾਂ ਨਾ ਕਰੋ ਕਹਿੰਦੇ ਇਹ ਅਫਵਾਹਾਂ ਵਾਲਿਆਂ 'ਤੇ ਵੀ ਆਪਾਂ ਨਜ਼ਰ ਰੱਖ ਰਿਹਾ ਸਾਡਾ ਇੰਡੀਆ ਅਸੀਂ ਮੁੱਖ ਮੰਤਰੀ ਦੇ ਘਰ ਦੇ ਅੱਗੇ ਰੋਸ ਧਰਨਾ ਦੇਣ ਵਾਸਤੇ ਚੱਲੇ ਤੇ ਸਾਨੂੰ ਇੱਥੇ ਜਾਣ ਬੁੱਝ ਕੇ ਪੰਜਾਬ ਸਰਕਾਰ ਨੇ ਮੁੱਖ ਮੰਤਰੀ ਭਗਵੰਤ ਮਾਨ ਨੇ ਪ੍ਰਸ਼ਾਸਨ ਨੇ ਜਾਣ ਬੁੱਝ ਕੇ ਰੋਕਿਆ ਲੱਖਾਂ ਲੋਕਾਂ ਦੀ ਖੱਜਲ ਖੁਆਰੀ ਇਹ ਪੰਜਾਬ ਸਰਕਾਰ ਨੇ ਕੀਤੀ ਭਾਨੇ ਸਿੱਧੂ ਦੇ ਹੱਕ ਦੇ ਵਿੱਚ ਅੱਜ ਵੱਖ ਵੱਖ ਜਥੇਬੰਦੀਆਂ ਵੱਲੋਂ ਕੌਲ ਦਿੱਤੀ ਗਈ ਸੀਗੀ ਤਾਂ ਵੱਡਾ ਇਕੱਠ ਹੁੰਦਾ ਹੈ ਸੰਗਰੂਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਪਹਿਲਾਂ ਬੈਰੀਕੇਟਿੰਗ ਕੀਤੀ ਜਾਂਦੀ ਹੈ ਰੋਕੇ ਜਾਂਦੇ ਆ ਨੌਜਵਾਨ ਪਰ ਰੋਕਾਂ ਤੋੜ ਕੇ ਨੌਜਵਾਨ ਬਿਲਕੁਲ ਭਗਵੰਤ ਮਾਨ ਹੋਰਾਂ ਦੀ ਕੋਠੀ ਦੇ ਲਾਗੇ ਪਹੁੰਚ ਚੁੱਕੇ ਨੇ ਸੋ ਇੱਥੇ ਪੁਲਿਸ ਦੇ ਵੱਲੋਂ ਰੋਕ ਲਿਆ ਜਾਂਦਾ ਹੈ ਅਤੇ ਲੱਖਾ ਸਿਧਾਣਾ ਵੱਲੋਂ ਕਿਹਾ ਜਾਂਦਾ ਵੀ ਸੜਕ ਹੀ ਰੋਕ ਲਈ ਜਾਵੇ ਇੱਥੇ ਨੌਜਵਾਨ ਹੁਣ ਡਟ ਗਏ ਨੇ ਸੋ ਲੱਖਾ ਸਿਧਾਣਾ ਅਤੇ ਹੋਰ ਕਿਸਾਨ ਆਗੂ ਨੇ ਜਿਹੜੇ ਉਹ ਇੱਥੇ ਮੀਟਿੰਗ ਕਰ ਰਹੇ ਨੇ ਕਿਸ ਗੱਲ ਸੰਬੰਧੀ ਮੀਟਿੰਗ ਕੀਤੀ ਜਾ ਰਹੀ ਹੈ ਸੋ ਗੱਲਬਾਤ ਆਪਾਂ ਸਾਰਿਆਂ ਦੇ ਨਾਲ ਵਾਰੀ ਵਾਰੀ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਸਿਧਾਣੇ ਬਾਈ ਕਿਵੇਂ ਵੇਖਦੇ ਹੋ ਅੱਜ ਦੀ ਕੌਲ ਸੀਗੀ ਪੁਲਿਸ ਦੇ ਵੱਲੋਂ ਬਹੁਤ ਰੋਕਣ ਦੀ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਕੀਤੀ ਗਈ ਪਰ ਨੌਜਵਾਨਾਂ ਦੇ ਜੋਸ਼ ਅੱਗੇ ਕੋਈ ਵੀ ਪੇਸ਼ ਨਹੀਂ ਆਇਆ ਦੇਖੋ ਮੇਰੇ ਨਾਲ ਬੈਠੇ ਨੇ ਮਾਝਾ ਕਿਸਾਨ ਮਜ਼ਦੂਰ ਸੰਘਰਸ਼ ਕਮੇਟੀ ਤੋਂ ਸਮਰਾ ਸਾਹਿਬ ਭਾਰਤੀ ਕਿਸਾਨ ਯੂਨੀਅਨ ਆਜ਼ਾਦ ਜਸਵਿੰਦਰ ਸਿੰਘ ਲੌਂਗੋਵਾਲ ਜੀ ਦਿਲਬਾਗ ਸਿੰਘ ਜੀ BKU ਆਜ਼ਾਦ ਤੋਂ ਭਾਰਤੀ ਕਿਸਾਨ ਯੂਨੀਅਨ ਸਿੱਧੂਪੁਰ ਭਾਰਤੀ ਕਿਸਾਨ ਯੂਨੀਅਨ ਕ੍ਰਾਂਤੀਕਾਰੀ ਅਤੇ ਹੋਰ ਕਈ ਜਿਹੜੀਆਂ ਜਥੇਬੰਦੀਆਂ ਵੱਲੋਂ ਸਾਂਝੇ ਤੌਰ 'ਤੇ ਇਹ ਤਿੰਨ ਦਾ ਜਿਹੜਾ ਅੱਜ ਦਾ ਸੱਦਾ ਦਿੱਤਾ ਗਿਆ ਸੀ ਭਗਵੰਤ ਮਾਨ ਦੇ ਘਰ ਦੇ ਅੱਗੇ ਜਾਣ ਦਾ ਪਰ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਕੋਈ ਮੈਨੂੰ ਲੱਗਦਾ ਬਾਹ ਪੂਰੀ ਅੱਡੀ ਚੋਟੀ ਦਾ ਜ਼ੋਰ ਲਾਤਾ ਛੱਡੇ ਹੀ ਨਹੀਂ ਕੋਈ ਕਸਰ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਨੌਜਵਾਨ ਫੜ ਫੜ ਕੇ ਰਾਤ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਅੰਦਰ ਬੰਦ ਕਰਤੇ ਥਾਣਿਆਂ 'ਚ ਬੋਹੇ ਗੁਰਦੁਆਰੇ ਦੇ ਵਿੱਚ ਲੰਗਰ ਤਿਆਰ ਹੋ ਰਿਹਾ ਸੀਗਾ ਉੱਥੇ ਜਾ ਕੇ ਪੁਲਿਸ ਲੰਗਰ ਲਾਉਂਦਿਆਂ ਨੂੰ ਵੀ ਰੋਕ ਕੇ ਆਈ ਆ ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਕਿਸੇ ਨੂੰ ਫੋਨ ਕੀਤੇ ਡਰਾਏ ਕੁਛ ਅੱਜ ਘਰੇ ਨਜ਼ਰਬੰਦ ਕਰ ਲਏ ਗਏ ਬਹੁਤੇ ਆਗੂ ਵੀ ਨੌਜਵਾਨ ਵੀ ਕੁੱਟਮਾਰ ਵੀ ਕੀਤੀ ਲਾਠੀਚਾਰਜ ਵੀ ਕੀਤਾ ਨੌਜਵਾਨਾਂ ਦੇ ਉੱਤੇ ਹੁਣ ਵੀ ਮਤਲਬ ਸੈਂਕੜੇ ਨੌਜਵਾਨ ਨੇ ਜਿਹੜੇ ਵੱਖ ਵੱਖ ਥਾਵਾਂ 'ਤੇ ਘੇਰੇ ਹੋਏ ਨੇ
तो पत्रकार भी वो रतनदीप धाली वाला उन्हूं थाने रख्या गया। इस तरह ही अपना ढिलमा वाला मुंडा उन्हूं भी इन्होंने घेर के रख्या गया है ना। तेरे नाल थली की वापरिया धक्के बजे तो तेरे मैस जो मास पाट गया पैर का है ना, जाने कोई कसर छड़ी नहीं। पर धन्यवाद आ पंजाब की जवानी का, अज उन्होंने दिखाता कि जो धार लैन दिलों तो फिर जेडे निशाने ते पहुँचना होंगे पहुँचते हैं। तो सो जी धार लैन धार के जे जिथे पहुँचना निशाने से पहुँचते हैं। सो ये दिलों मैं दिलों अज धन्यवाद करता। मैं कहूँगा कि यह भी बहुत बड़ी जित है कि इन्होंने पूरा जोर लाया, सारा ताकत झोंकती, सारे पंजाब की पुलिस संगरूर है छौनी बनाता, पर नौजवानों ने वो सारा बाणों बाणी होकर भी आए, बट्टो बट्टी पैके भी आए है। पर यह इतों एक संकेत है, ये गुस्सा है, रोह है, शायद हले साढ़े मुख्यमंत्री को समझ नहीं पै रहा कि आ उही जवानी है जेड़े तेरी खातर जिंदाबाद जिंदाबाद करते होंगे तो दूजियां नूं घेरते होंगे सी, ते आज जो इन्ने खफा ने तेरे तो तेरिया नीतियां करके ने जिहड़ी तू बदलाखोरी की नीति ते उतरिया होया, उन्हें बर्दाश्त नहीं करेंगे। तू आवाज दबण की कोशिश कर रहे हैं, पंजाब की ना आवाज करे दबी गई है तो ना दबी जानी है। बहुत सारे लोग तो ये गल करते हैं भी लखे सधाणे तो अपनी वोटा दिख रही हैं भी अज जिन्ना भी इकट्ठ होगा लखा सधाणा यह सोच के खुश होगा भी आ भी अपन तो वोटा पक्या हो गई। गल ये आती है भी सिर्फ भाना सिद्धू नाले धक्का होया, जदों होरां दी वार धक्का हुंदा जी उदों क्यों नहीं खड़दे। भाने सिद्धू के मामले के जमीन वाला केस भी कहिंदे, अमृतपाल दे नाल के होया जी, दीप सिद्धू दे नाल होया जदों 26 जनवरी वाला, भी उदों क्यों नहीं बोले जी? फिर जदों 18 मार्च की घटना है, 19 मार्च मूसेवाल की बरसी सी, 18 मार्च नूं अमृतपाल की घटना वापरी है, सब तो पहला बोलिया कौन सी? अज जिहड़े वड्डे वड्डे बंदे बैठे दावे करदे आ ना कि असीं आए आ फलाने वेले नहीं बोले, फलाना फलाना सारयां दे पजामे गिल्ले हो गए। मैं सही गल दसदा जिहड़े अज खब्बी खान बने फिरदे आ, उत्थे मैं बोलिया 21 तरीक ते 23 तरीक, दो तरीकां हाजी रतन गुरद्वारा बठिंडे असीं इकट्ठ रख्या अमृतपाल दे हक च, क्यों नैट बंद सी, निजी तौर पर मैं फोन किए, पर उदों दहशत इन्नी पाती लोगों के डर इन्ना बिठाता, नैट बंद कर, सेंटर तो फोर्सा मंगा लिया, दबता थाओ थाई लोगों माहौल बना, पता नहीं की होने वाला कि कहना कि मैं बोलिया नहीं जा मैं अज मैं बो इतें इतने खबर इतने चक के मेरे परचा पा के अंदर दिन कि वोटा की गल कर रहे हैं जोड़ा माहौल बनया हो जाने हर गल वोटा ना जोड़ देना। चलो मैं वोटा वाला, ये सारे वोटा वाले आ, यदा कोई चोन भी नहीं लड़ते, गैर राजनीतिक धिर ने जोड़े किसान किसान आगू साढ़े है, ये वोटा करके इकट्ठे हुए हैं, आ सा नौजवान वोटा करके इकट्ठा होया, असल गुस्सा है ये रोह आ। पर मेरा भीर मेरी बेनती एक यह आ, असी ना इनू इन चीज़ों चो निकल जाइए, हम बहुत हो गया यार सिख बनाम कामरेड, मैं कहना हज़ारा गलतियां होनी कामरेडा च, हज़ारा गलतियां होनी साढ़े सिख आगू च, यार असी इकट्ठे होकर लड़ गए, ये बहुत बड़ा मसला, यह सौखा नहीं है। सानू लगता भी यार आप अड्डो फाटी हो गया आप छत्री खावे, मैं एक गल दसती लड़ांगे किस तरह इकट्ठे होके भाई जी। लोग तो बहुत सारे लोग तो यह कह रहे ना भी वधिया होया भी, यह कोई भाषा थोड़ी होंगी है किसी भी धी भैन तुम गलत तरह बोल दो जाए कर दो भी, जिहड़ा काम पुलिस दे करन वाला इनकुआरियां होंदियां, पुलिस ने देखना होंदा, जांच करनी होंदी, फिर केस होंदे आ, ये थोड़ी चाके भी नहीं तेरी मैं जबान खिंच लूँगा हुणे कर ये कर। जिथों तक भाने की शब्दावली का सवाल है, मैं बहुत बारी जवाब दिता, भाना मेरा मित्र आ, भरा मेरा छोटा, कट्ठे काम करदे आ कई साल तो, मैं समझाउंदा रहिंदा उहदा फर्क भी बहुत पिया अगे नालों। मैं 4 महीने थली बुलाया नहीं इसे गल करके, मैं भाने तेरी जबान ठीक नहीं बई, कहना बई मैं की करा, भाव कोहे चो निकल जाती है गल, वो बंदा ला के नहीं किसी गाल कढ़दा, अंदरों जज्बाती इन्ना हो जाता मान ला है ना। पर मैं फिर भी कहूँगा भरा छोटा कि असी किसे देखो धियां भैन भी सुन दियां ने, वह भी साडियां ने, असी क्यों किसी बारे माड़ा कहना यार है ना, अपनी तर्क ना दलील ना गल रखनी चाहिए, और रखनी पै रही आ, रख भी रहे हैं। दूजी गल मैं करदा कि जिहड़ी गल कहने आप कि भाने दे फलाना परचा फलाना जमीन का परचा, वो घरेलू मसले ने, भैन उत्थे उस घर ब्याही है, चक के उहदियां पुरानियां जिहड़ियां वीडियो ने अज तो 5-7 साल पहला जो भाना करता रहा वो क्लिपां कट कट चलाई जांदे कि माहौल सिरजा जांदा उस बंदे दे खिलाफ, बंदा ही माड़ा तां लोक ना जुड़न है ना। ये सारिया गल्लां उन्हां दे आईटी सैल द्वारा उन्हां दे बंदियां द्वारा लगातार प्रचारियां गईयां, पर सारिया दे मूँह ते चपेड़ है पूरी ठुकमी कि अज आ साबित करता पंजाब की जवानी ने कि जे तुसीं इहनां नाल खड़े हो तो सोडे नाल खड़नगे। बई सरदार साहब पहला भी अपने चलो मुलाकात की है जी,
लोग ये कह रहे भी लखा सिधाणा दूजे आगू वरत रहा तो इन्नी सूझ हैगी है जी भी लखा सिधाणा तुहानू ना वरत सके। देखो असी कहने भी जिथे जूस के उत्ते हमला होगा साड़ी जवानी नू खत्म किया जाऊगा उत्थे वरतन वरतौण वाली कोई गल नहीं रह जाती। अज जो कुछ यूथ ने कर विखाई आ असल दे विच यूथ नू सलूट वा। जे तरीकाकार जिहड़ा तरीकाकार अपनाया वा भगवंत मान ने वह तरीकाकार ही उहदा वह गलत वा क्योंकि एक परचे दे विच अंदर सीगा जे अंदर सीगा दो चार दिन रह लैंदा दूजा फिर खोल लैंदा पर उहने जिवें धड़ाधड़ परचे शुरू कीते इहदे तों यूथ नू और सानू सारयां नू लगा भी आउण वाली वारी सारयां दी लगणी है। सारयां दे परचे खोल के इन्हां ने जेलां दे विच धक्कणा वा मतलब एक तरह का नैरेटिव इदां दा सिरज रहा सीगा भगवंत मान इहदे ते असीं कहिंदे आ वी इह लखे सिधाणे दीआं कोई वोटां नहीं कोई आह वोटां वालियां धिरां नहीं गईआं वोटां वाली जिहड़ी गल उह बाद दे विच वेखी जाऊगी। असल दे विच लोक राज दे विच लोक वड्डे हुंदे आ लोक लहर नू कुचलना चाहुंदे आ वोटां दे नाल कदी वी समाज दा भला ना वीर होया ही ते ना होना वा क्योंकि साडे वड्डे वडेरे वोट राजनीति नू मनदे नहीं रहे। जे वोट राजनीति हुंदी ते तुसीं इह दस्सिओ भी अकाली फूला सिंह जी कभी महाराजा रणजीत सिंह नू कोड़े मार सकते सीगे चुने हुए हुंदे ते इन्हां वोटां वालियां धिरां ने 75 सालां दे सानू गुमराह करके रखा आ वा। जिन्नी देर तक लोग एका ते संघर्ष नहीं करनगे उन्नी देर तक बचा नहीं आउणा। पंजाब दा यूथ अज सलूट दा हकदार वा जिन्हां ने यह कर विखाया जिन्हां नू नशेड़ी कह के भंडिया गया सी अज उन्होंने विखाता भी असीं नशेड़ी नहीं असीं पंजाब दे पुत्त हां धरती नू पाणी नू जवानी नू ते बाणी नू बचाउण वास्ते हर हाल दे विच अगे आवांगे। सो उहदे विचों अज रोह दे विचों सारे अगे आए आ ते सारियां ही रोकां तोड़दे होए आ जिवें उन्होंने शांतमई धरना लाया वा। पंजाब सरकार अजे भी चाहिए वा इमानदारी नाल ते काम करे कोई वड्डा इशू नहीं गा बहाने नू बाहर करके जिहड़े उत्ते परचे उहनां दी इमानदारी नाल इनकुआरी कर ले। हाँ एक गल जरूर आ वी जिहड़ी शब्दावली उहदी उत्ते सानू वी आ वी शब्दावली माड़ी नहीं किसी नू बोलनी चाहीदी। जिहड़ियां पंजां छिआं सालां दीआं वीडियो कढ कढ के उहदे क्लिपां दे नाल परचे हो रहे आ इह बहुत ही भगवंत मान वास्ते माड़ी गल क्योंकि उह जिहड़ी वीडियो क्लिप वा उह उदों दे आ जदों भगवंत मान अजे सत्ता दे विच नहीं सी आया और भगवंत मान दे नाल काम करदा सी। जे भगवंत मान नूं उहनां वीडियो गल्लां करके हुंदा ते फिर सरकार आउंदियां सारियां कम करदा। अज मतलब इह जिहड़ा नैरेटिव सिरज जा रहा इह ठीक नहीं इहदे ते सारियां जथेबंदियां मतलब एक मत आ वी जे साडे जवानां दा कांड होगा साडे जवाकां नूं जेली सुट्टणगे ते फिर यार चुप किवें बहरवांगे। तुसीं गल कीती है जी वी असीं जिहड़े सारे अज तशद्द दे खिलाफ इकट्ठे होए आ तुसीं सारे तशद्द पुलिस इह बयान दिंदी है जी उत्थों दा DCP साहब तेजा जी वी किसे तरां दी कोई कुटमार नहीं होई कोई यह तो बेतुकियां बेतथ गल्लां कोई सबूत लियाओ जिहड़े बोलदे आ तो एक बंदे दे नूं कहता भी उहदे नाल कुटमार हुई आ कल नूं कि बेकसूर नूं छड़ाउण दे लई तुसीं इकट्ठे हो जाओगे जी। फिर देखो असल दे विच असीं समझदे आ वी पंजाब सरकार जिहड़े राह तुरी है भावें तुसीं भाना सिद्धू की गिरफ्तारी ते उहदे केस नाल संबंधित तुसीं विश्लेषण करो तो यह साफ दिखाई दिंदा है भी जवानबंदी का पैंतड़ा लिया पंजाब सरकार ने जिहदा विरोध समुचियां जथेबंदियां पंजाब दियां किसानां दियां मजदूरां दियां पत्रकार भाईचारा हर वर्ग के लोग कर रहे हैं। जाने इस गल नूं कोई कह सकता है कि चेनी चोर जा कोई छोटा मोटा कोई भ्रिष्टाचार के मसले से किसी की मदद से एड्डी वड्डी गिनती लोग आ जाएंगे तो इस चो ये संकेत मिलता भी पंजाब सरकार ने जिहड़ा पैंतड़ा लिया सी वो जवानबंदी करन दा वो पैंतड़े दे लोग खिलाफ आए हुए है। अज दा जे आपां दिन देखना होवे कल तो ला के किसान आगुआ के घर सील करना देखो उही मुख्यमंत्री जिहड़ा बयान लगातार यह दिंदा रहा भी जे किसी तकलीफ है किसानों मजदूरों मेरे घर मूहरे आके रखो सड़कां ना रोको पर उन्हूं यार ये किहड़ा अधिकार मिल गया भी साढ़े जाके 12 के मूहरे साढ़े बच्चों परेशान करे निरी एड्डी गुंडागर्दी कह सकते हैं पुलिस नूं करन दे अधिकार दिते हुए है साढ़े पत्रकार भरावां दे कैमरे फड़न तक उन्होंने थाणे च बंद करन तक पहली बार देखे जिहड़ा पंजाब दा मुख्यमंत्री बनाई है इस यूथ ने पंजाब दे ने ते उस पंजाब दे लोकां नाल पंजाब दे नौजवानां नाल जे इस तरह पेश आऊगा तो पंजाब दे लोग बर्दाश्त नहीं करनगे। सो बड़ी वाजब ते जायज़ मंग नूं लैके पंजाब दे लोग पंजाब दीआं जथेबंदियां मंग कर रहियां ने कि भाना सिद्धू नूं बिना शर्त रिहा करो ये जिहड़े जवानबंदी वाले तुहाडे फैसले है इन्हां नूं पंजाब दे लोग बर्दाश्त नहीं करदे ये तुहानूं मनना पैणा है कि झूठा परचा है उहनूं परचिआं नूं रद्द करो तुरंत गिरफ़्तार साथियों नूं रिहा करो ते जिहड़े भाना सिद्धू अंदर है उन्हूं इत्थे लिया के दिओ तां पंजाब दा माहौल ठीक हो सकदा है। पंजाब दा माहौल खराब करन दे उत्ते पंजाब सरकार तुली हुई है वो इस करके तुली हुई है क्योंकि 13 फरवरी का दिल्ली कूच करो का ऐलान किया होया पंजाब दा मुख्यमंत्री इस समय जे छोटी जी गल नूं बहुत छोटा मुद्दा है लमका रहा है
पंजाब के लोगों का ध्यान इधर कन्वर्ट कर रहा है देश के किसानों मजदूरों की मंगा तो यदा मतलब केंद्र सरकार मिल गया केंद्र सरकार के गृह मंत्री दे नाल मिल के एक कार्रवाइया कर रहा है 13 तरीक के प्रोग्राम को फेल कर वो तो कहते तुम ये प्रोग्राम अजे प्रोग्राम देकर जी बीजेपी को फायदा पहुँचा चाहते हो भी सरकार की बदनामी करा दो कल जो चोणा आनगियां तो अकाली कांग्रेसियां तो भी पहले ही दुखी है लोग तो एक एक धेरा जी बीजेपी भी उन्होंने फायदा पहुँचाइए किसी तरह देखो बीजेपी को फायदा इस गल का जाऊगा क्योंकि लास्ट बरह 2024 के इलेक्शन का पंजाब के नहीं पूरे भारत के किसानों ने फैसला कर लिया कि असी साडियां जिहड़ियां हक्की ते वाजब मंगा ने जिन्ने वादे केंद्र सरकार ने किसानां मजदूरां नाल कीते ओह मंगां नूं हासिल करन लई असी 13 नूं दिल्ली मोर्चा लावांगे भाना तो पहले ही पंजाब च रहिंदा सी उदों उहदे मुख्यमंत्री दे नाल मदद भी करदा रहा चोणां वेले ते अज ओह भाने नूं चोर जां वख-वख नाम दे के उहनूं अंदर कीता जा रहा है सो कहण दा मतलब इह फैसला लोग दस रहे ने ना पंजाब दे भी कौन बीजेपी नाल मिलिया होया पंजाब दा मुख्यमंत्री मिलिया होया जो पंजाब दे किसानां ने भाने दा मसला छड़ दो जो चंडीगढ़ हड़ां दे होए नुकसान नूं लैके मामजा लैण लई मोर्चा लान्या सी उह तां ड्यूटी तां चंडीगढ़ सेंटर दे अंडर है उदों भी नहीं जाण दित्ता उदों भी केंद्र नाल खड़िया हुण दूजी वार फिर भगवंत मान केंद्र नाल खड़ा दिखाई दिंदा है केंद्र दा विरोध करन लई भगवंत मान दे इन्हां फैसलों का विरोध करने लई अज तुसीं सड़क ते देखो हजारां लोग निकले बिल्कुल लखे भाई तुसीं मीटिंग करके आए हो की गलबात हुई पुलिस दे नाल कुछ नहीं उही गल्लां उही बातां ऐ कर लो आपां नूं नबेड़िए मैं नबेड़ो असीं तां नबेड़न दे हक च नबेड़ना तुसीं आ बंदा आटा झूठा फड़िया छड़ दिओ निबड़ जाणा तुसीं वधा रहे हो ना गल तां असीं तां वधाई नहीं जां इह दस दो परचे सच्चे आ फिर चुप कर जांदे आ शद्दत वाली गल तां वी चुप कर जांदे आ प्रशासन कितना ना कि मजबूर नज़र आ रहा तुहाडे नाल नज़र आ रहा खड़ता भी हाँ जी उन्होंने भी लगता भी इस तरह देखो ये तो उपरों ना मुख्यमंत्री मैं लगता कि बस वो गल भी मैं पिछे नहीं हटना हंकार होंदा ना तो बंदे ना मैं मुख्यमंत्री हाँ मैं पावर हाँ मशीनरी स्टेट मेरे को प्रशासन मेरे को मैं जिन्होंने मर्जी को चल दिया असल ताना शाह रवैया ना वो फड़िया हुआ वो गलत आ ਨਾਲੇ ਕੋਲ ਕਿਹੜਾ ਸੀਸੀਟੀਵੀ ਲੱਗਿਆ ਬਈ ਭਾਰਨ ਨੂੰ ਬਰਫ਼ ਤੇ ਪਾ ਲਿਆ ਕਰ ਲਿਆ ਜੀ ਤੇਜਾ ਜੀ ਨੇ ਡੀਸੀਪੀ ਸਾਹਿਬ ਨੇ ਸਪੈਸ਼ਲੀ ਸਪਸ਼ਟੀਕਰਨ ਦਿੱਤਾ ਬੇਤੁਕੀਆਂ ਗੱਲਾਂ ਨਾ ਕਰੋ ਕਹਿੰਦੇ ਇਹ ਅਫਵਾਹਾਂ ਵਾਲਿਆਂ ਤੇ ਵੀ ਆਪਾਂ ਨਜ਼ਰ ਰੱਖ ਰਿਹਾ ਸਾਡਾ ਆਈਟੀ ਸਰ ਮੈਂ ਤੇਜਾ ਸਿੰਘ ਨੂੰ ਕਹਿਣਾ ਚਾਹੁੰਦਾ ਤੁਸੀਂ ਵੀ ਸਿੱਖ ਹੋ ਮੈਂ ਵੀ ਸਿੱਖ ਹਾਂ ਆਪਾਂ ਦੋਨੇ ਗੁਰੂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਵਿਸ਼ਵਾਸ ਰੱਖਦੇ ਹਾਂ ਤੁਸੀਂ ਆਪਣੇ ਬੱਚੇ ਲੈ ਕੇ ਦਰਬਾਰ ਸਾਹਿਬ ਆ ਜਾਓ ਮੈਂ ਆ ਜਾਣਾ ਦੁੱਧ ਦਾ ਦੁੱਧ ਪਾਣੀ ਦਾ ਪਾਣੀ ਹੋ ਜਾਣਾ ਹੋਰ ਤੇ ਨਾਲੇ ਮੇਰੀ ਗੱਲ ਸੁਣੋ ਇਹ ਕੋਈ ਨਵੇਂ ਨਵਾਂ ਵਰਤਾਰਾ ਵੀ ਪੰਜਾਬ ਪੁਲਿਸ ਬਹੁਤ ਪ੍ਰੇਮ ਨਾਲ ਪਿਆਰ ਨਾਲ ਪੇਸ਼ ਆਉਂਦੀ ਹੈ ਨਵੀਆਂ ਗੱਲਾਂ ਤਾਂ ਹੈ ਨਹੀਂ ਇਹ ਤਾਂ ਉਹੀ ਕਿਸੇ ਮਾਤਰ ਨੂੰ ਫੜ ਲੈਣ ਤੇ ਉਹ ਕਿਸਨੂੰ ਤਾਂ ਉਹਦੀ ਫੜਦੇ ਵੇਲੇ ਹੀ ਮਾਰ ਦਿੰਦੇ ਨੇ ਦਾੜੀ ਪੱਟ ਦਿੰਦੇ ਆ ਪੱਗ ਲਾ ਕੇ ਉਹ ਮਾਰਦੇ ਥਾਣੇ 'ਚ ਲਿਜਾ ਕੇ ਅਤੇ ਸੀ ਸਟਾਫ ਤਾਂ ਹੁੰਦਾ ਹੀ ਕੀ ਆ ਅਤੇ ਨਾਲੇ ਜਿਹਦੇ ਉੱਤੇ ਨਿੱਜੀ ਤੌਰ 'ਤੇ ਪੰਜਾਬ ਦਾ ਮੁੱਖ ਮੰਤਰੀ ਇੰਨਾ ਦਿਲਚਸਪੀ ਲੈ ਰਿਹਾ ਹੋਵੇ ਕਿ ਇਹ ਨੰਗੇ ਕਰਕੇ ਮੈਨੂੰ ਵੀਡੀਓ ਬਣਾ ਕੇ ਭੇਜੋ ਕੁੱਟ ਕੇ ਉਹ ਤਾਂ ਫਿਰ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਫੁੱਲ ਚੜਾਉਣੇ ਪੈਣੇ ਆ ਸੋ ਅੱਜ ਜੇ ਇੱਥੇ ਹੀ ਤੁਸੀਂ ਰੁਕੇ ਹੋ ਸੜਕਾਂ ਵੀ ਰੁਕੀਆਂ ਐਲਾਨ ਇਹ ਸੀਗਾ ਜੀ ਵੀ ਮੁੱਖ ਮੰਤਰੀ ਦੀ ਕੋਠੀ ਦਾ ਘਿਰਾਓ ਕਰਨਾ ਬਹੁਤ ਸਾਰੇ ਲੋਕ ਮੈਂ ਦੇਖਿਆ ਜੀ ਪਿੱਛੇ ਇੱਕ ਕਿਡਨੀਆਂ ਦਾ ਵੀਰ ਡਾਇਲਸਿਸ ਲਈ ਜਾ ਰਿਹਾ ਉਹਦਾ ਪਿਓ ਨਾਲ ਜੋ ਰੋਗ ਕੇ ਕਹਿ ਰਿਹਾ ਕਹਿੰਦਾ ਇਹਨਾਂ ਲੋਕਾਂ ਨੇ ਕਹਿੰਦਾ ਵਿੱਚੇ ਸਰਕਾਰ ਕਹਿੰਦਾ ਇਹ ਕਹਿੰਦਾ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਨਹੀਂ ਪਤਾ ਕਹਿੰਦਾ ਜੇ ਮੇਰਾ ਪੁੱਤ ਮਰ ਗਿਆ ਕੌਣ ਜ਼ਿੰਮੇਵਾਰ ਇਹ ਲੋਕ ਜਾਂ ਸਰਕਾਰ ਜੀ ਦੇਖੋ ਜਿਹੜਾ ਇੱਥੇ ਅਸੀਂ ਰੋਕੇ ਆ ਵੱਡੀ ਪੱਧਰ 'ਤੇ ਇਹ ਸਾਡੇ ਕਿਸਾਨਾਂ ਦਾ ਜਾਂ ਨੌਜਵਾਨਾਂ ਦਾ ਕਸੂਰ ਨਹੀਂ ਇਹ ਪੰਜਾਬ ਪੁਲਿਸ ਦਾ ਕਸੂਰ ਹੈ ਪੰਜਾਬ ਸਰਕਾਰ ਦਾ ਕਸੂਰ ਹੈ ਬਾਕੀ ਜਿੰਨੇ ਵੀ ਇੱਥੇ ਐਂਬੂਲੈਂਸ ਆਉਂਦੀ ਹੈ ਉਹਨੂੰ ਲੰਘਣ ਵਾਸਤੇ ਸਾਡਾ ਪ੍ਰਬੰਧ ਕੀਤਾ ਹੋਇਆ ਕਿਸੇ ਵੀ ਐਂਬੂਲੈਂਸ ਨੂੰ ਇਸ ਅਸੀਂ ਰੁਕਣ ਨਹੀਂ ਦਿੱਤਾ ਨੌਜਵਾਨ ਟਰਾਲੀਆਂ ਮੁਹਾਰੇ ਪਰੇ ਕਰਦੇ ਆ ਅਤੇ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦੀਆਂ ਕਹਿੰਦੇ ਤੁਸੀਂ ਅਫਸਰਾਂ ਦੇ ਘਰ ਘੇਰ ਲਓ ਵਿਧਾਇਕਾਂ ਦੇ ਘਰ ਘੇਰ ਲਓ ਸੜਕਾਂ ਰੋਕਣ ਦਾ ਕੀ ਕੰਮ ਹੈ ਜੀ ਅਸੀਂ ਜਾਏ ਮੁੱਖ ਮੰਤਰੀ ਦਾ ਘਰ ਘੇਰਨ ਵਾਸਤੇ ਤੇ ਅਸੀਂ ਮੁੱਖ ਮੰਤਰੀ ਦੇ ਘਰ ਦੇ ਅੱਗੇ ਰੋਸ ਧਰਨਾ ਦੇਣ ਵਾਸਤੇ ਚੱਲੇ ਤੇ ਸਾਨੂੰ ਇੱਥੇ ਜਾਣ ਬੁੱਝ ਕੇ ਪੰਜਾਬ ਸਰਕਾਰ ਨੇ ਮੁੱਖ ਮੰਤਰੀ ਭਗਵੰਤ ਮਾਨ ਨੇ ਪ੍ਰਸ਼ਾਸਨ ਨੇ ਜਾਣ ਬੁੱਝ ਕੇ ਰੋਕਿਆ ਲੋਕਾਂ ਲੱਖਾਂ ਲੋਕਾਂ ਦੀ ਖੱਜਲ ਖੁਆਰੀ ਇਹ ਪੰਜਾਬ ਸਰਕਾਰ ਨੇ ਕੀਤੀ ਅੱਜ ਕਿਸੇ ਵੀ ਨੌਜਵਾਨ ਦਾ ਸਾਡੀਆਂ ਜਥੇਬੰਦੀਆਂ ਦਾ ਕੋਈ ਕਸੂਰ ਨਹੀਂ ਪੰਜਾਬ ਸਰਕਾਰ ਦੋਸ਼ੀ ਹੈ ਇਸ ਗੱਲ ਦੇ ਵਿੱਚ ਅਸੀਂ ਹੁਣ ਵੀ ਕਹਿੰਦੇ ਹਾਂ ਜਿਹੜਾ ਮੁੱਖ ਮੰਤਰੀ ਕਹਿੰਦਾ ਮੇਰੇ ਦਰਾਂ 'ਤੇ ਉਹ ਅਸੀਂ ਦਰਾਂ 'ਤੇ ਜਾ ਰਹੇ ਹਾਂ ਸਾਨੂੰ ਕਿਉਂ ਰੋਕਿਆ ਗਿਆ ਹੁਣ ਜਾਣ ਦੇ ਦਾਂ ਹੁਣ ਜਾ ਵੜਾਂਗੇ ਅਸੀਂ ਨਹੀਂ ਰੋਕਦੇ ਸੜਕ ਇਹ ਪ੍ਰਸ਼ਾਸਨ ਨੇ ਰੁਕਵਾਈ ਹੋਈ ਹੈ ਅਤੇ ਲਖੀਮਪੁਰ ਖੀਰੀ ਵਾਲੇ ਮਾਮਲੇ ਦੇ ਵਿੱਚ ਹੁਣ ਤੱਕ ਕੇਸ ਲਟਕਦੇ ਆ ਜੀ ਨੌਜਵਾਨਾਂ ਦੇ ਪੁਲਿਸ ਨੇ ਜਿਹੜੇ ਹੈਗੇ ਆ ਸਾਰਿਆਂ ਦੇ ਐਡਰੈਸ ਸਾਰਾ ਕੁਝ ਨੋਟ ਕਰ ਲਿਆ ਹੋਇਆ ਅਤੇ ਨਾ ਹੋਵੇ ਜੀ ਬਾਅਦ ਦੇ ਵਿੱਚ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਉੱਤੇ ਪਰਚੇ ਪੈਣ ਅਤੇ ਤੁਸੀਂ ਕਹੋ ਜੀ ਵੀ ਅਸੀਂ ਤਾਂ ਭਾਨਾ ਹੀ ਛਡਾਉਣਾ ਸੀ ਹੁਣ ਵੀ ਨੌਜਵਾਨਾਂ ਨੂੰ ਕੀ ਕਰੀਏ ਮੈਂ ਮਨਜੀਤ ਸਿੰਘ ਰਾਸ਼ਟਰੀ ਪ੍ਰੈਜ਼ੀਡੈਂਟ ਭਾਰਤੀ ਕਿਸਾਨ ਮਜ਼ਦੂਰ ਯੂਨੀਅਨ ਪੰਜਾਬ ਵੱਲੋਂ ਹੈ
क्योंकि असी शुरू तो ही 29 तरीक जिदन का इतने कोटदू ने कट रखा उदों सिद्धू के छोटे वीर के हक के खड़े हैं। कल्ले सिद्धू के हक च नहीं असं ये कह सकते जी गल लखीमपुर खीरी एक गल दसो जी तुम भाना सिद्धू के हक च खड़े हो कि धक्काशाही के खिलाफ खड़े हो जी जी जिहड़ा जबर विरोधी सरकार है जिहड़ी आवाज़ बंद करना चाहती है ये साडा भाना सिद्धू आ जाता साढ़े होर बहुत नौजवान ने जिन्हों सरकार ने अत्याचार करके अंदर जेलों से सुटिया होया। जो मैं ये कहूँगा अज भी असी बहुत शांतमई तरीके साड़ी 31 तरीक न ADGP साहब सके दो DIG साहब सके उस तो बाद SSP सके दो मीटिंग हुई भी सिद्धू नूं छड़ दो ठीक है परचे रद्द कर लो बेशर्ते जो उते करे हुए हैं भी असी कुछ नहीं करांगे असी कोठी तक नहीं जावांगे। साड़ी किसान जथेबंदियां सारियां सीगियां उत्ते 22 लखा जी सीगे टोटल पर उन्होंने एक नहीं मन्निया कहिंदे असी देखदे आं करदे आं जिद्दां लटकाउण वाली गल है। उस तो बाद जदों अज शांतमई असी चले सीगे ना तां साडे च कोई मुंडे गलत ने ना किसी कोल कोई हथियार है इन्हां ने मैं पटियाले तो अगे राजपुरे तो आया अपना जिहड़ा पटियाले वाला त्रेड़ी वाला टोल पलाया उत्ते बंदे रोके उत्तों असी लंघ के पिंडां दे विच दी हो गए काले चढ़ रोके इन्होंने उदो फिर पिंड भी यह सिर्फ की सीगा कारण बाकी जोड़े इधरों आए बंदे साढ़े बरनाले साइड तो होर इन्होंने साडे किसान आगू कुछ नज़रबंद करते सरकार च करना की चाहती है ये चली हुई है साड़ी आवाज़ दबण यह साड़ी जी जबर विरोधी सरकार है जी साढ़े जबर लगी हुई है टाण बहुत ज़्यादा वो विरोध के लोगों का गुस्सा लावा फुटिया क्योंकि जदों पहला अमृतपाल जी वाला काम होया उदों साढ़े नौजवान बहुत गर्म सके पर उदों कारण की होया उन्होंने खालिस्तान रंगत देती खालिस्तान रंगत देन करके लोग चुप हो गए पर जो अज है वह समा जे असी उठ जाते सारे इकट्ठे हो गए भी नौजवानों गलत होया क्योंकि NSA मुंडिया के लाया गया खालिस्तान रंगत दिती भी है जी तो फिर संविधान की भी धारा दस देना जी फिर भी राइट है सानू भाई नहीं ओ अपना साडे राइट हुंदा गलत दसदे आ जिहड़ा उहनां दा राइट है वह कहिंदे असीं हिंदू राष्ट्र बनाउणा उहनां दा सही है। देखो सब तो वड्डी दुख वाली गल तां सानू आही है भी जिहड़ा देश आजाद कराया उदों पहलां खालसा राज भी रहा साडा वह राज देखो 40 साल रहा राज उस 'च किसे नाल कोई ज्यादती नहीं हुई जदों साडा अगे उरे हुण असीं गल करदे आ 47 दियां आजादी होया साडा देश आजाद होया सब तो वध जिहड़ी शहीदियां ने लड़ाइयां लड़ियां चाहे उस तों बाद लड़ियां साडी सिख कौम दियां साढ़े पंजाबियों दियाँ उस हर एक कम्यूनिटी आ गई पर यह की करना चाहना एक दबना चाहना नौजवान जा क्यों रहे ने क्यों उठ रहे ने जिहड़ा साढ़े ते इन्ना जबर सरकार करन लगी हुई है लोगों ने इहनू बनाया सीगा भी बहुत आम परिवारों चों उठे हुए ने क्योंकि जदों इह सरकार बनी है यह भी रोड़ां ते किसान जथेबंदियां वल्लों साढ़े वल्लों दिल्ली अंदोलन चलिया तुसीं उस विच हुंदे सीगे आपां मिलदे ही रहे हैं उत्ते इह आप आ गए साढ़े विच बहि जा करदे सीगे असीं थोड़े वर्गे हैं किसानों के पुत हैं पर जदों इक लख ते इहनां नूं कुर्सियां मिल गईआं बिल्कुल ओपोजिट हो गए ये कारपोरेट परिवारों के दलाल हो गए एजेंसियों के बंदे हो सानू समझ तो बाहर है भी की असी उहदा करन लगे हां पंजाब दे विच जे साढ़े मुंडे कोई आवाज़ चकते हैं कोई गल करते हैं इन्हां नूं उस चीज़ तो डर कातों लगता देखो सानू ये राइट मिले होया भी जिहड़ा कोई गलत करता वो विरुद्ध आवाज़ असी चकांगे साढ़े गुरु साहब तो भी यही चलता है अगे नूं भी चलता रहना पर जिदा इन्हें अज करया कोठी जाण तों रोकण लई इहदा बिल्कुल अत दी थल्ले वाली राजनीति ते आ गया पहला भी सरकारां रहियां ने उन्होंने कदे इदां नहीं ठीक है गए हैं असीं जांदे रहे हैं पर जिंदा है आप एक पासे कहिंदा भी मेरी कोठी आओ मेरे दरवाजे खुले ने मेरे नाल गलबात करो एक पासे आप ही गल तो मुकर जांदा सानू खुद समझ तो बाहर है भी किहड़े पासे चलिया होया पर मैं एक तुहाडे माध्यम राही कहण जाऊंगा नौजवान वीरां नूं साड्यां नूं सारे समाज नूं टोटल भी अज दा जिहड़ा अंदोलन शुरू होया खड़ा होया इहनूं दावण ना दे दिओ वीरो क्योंकि जिहड़ा इहने जो दिखाया सीगा भी जिदा अकबर दे राज दे विच हुंदा सीगा तानाशाही राज असीं कहिंदे आ इह उह राज दे उत्ते आ गया बाई जी सड़कां ते आ जाओ निकल जाओ जिदा बाई लखे ने कहा जे अज असीं पिछे हटदे आ तां साडा इहने आउण वाले समें दे विच आवाज़ दब बिल्कुल दब देनी है असीं आवाज़ बचाणी है जो साडे नौजवानां ते तसद्दद लग्या होया करन उह तों नौजवानां नूं बाहर कढणा सारे इक मुठ हो कट्टे हो आ के रोड़ां ते निकलो बिल्कुल सो लखे भाई तुहानू मैं सवाल करना चाहुंदा जिवें निजी तौर ते तुसीं इंट्रस्ट दिखाया तुसीं कहा भाना मेरा छोटा भरा ए कट्ठे काम किया कल नूं इन्हां नौजवानों चों किसे नौजवान दे उत्ते परचा पा दिता गया इस तरह निजी इंट्रस्ट दिखा के फिर करोगे जी लोगों नूं लामा मैं तां वीरे हर नौजवान लई हर पंजाब दे इंसान लई खड़ा यार मैं लाड़ी पंजाब पंजाबीयत दी लड़ाई लड़ रहा मेरे लिए भाना ठीक है चलो असीं मित्र हाँ है ना वो अलग गल है पर मैं तां जिथे भी जुल्म होया असल बार बार गल आउंदी है मसला भाना नहीं है मसला तो जबर दे खिलाफ आवाज़ आ जिहड़े झूठे पुलिस मुकाबले होण लग गए ये दौर उधर नूं लै चले ना 80-90 वाले पासे नूं गैंगस्टर कह के मारना शुरू करता बुलट प्रूफ ट्रैक्टर लै ले ते गैंगस्टरां दा सफाया करना ये किधर नूं लिजा रहा पंत पुलिस स्टेट बना रहा पुलिस का राज लिया रहा पुलिस नूं इन्नियां पावरां दित्तियां जा रही भी जिन्हों फड़ो मर्जी मार दो
लोकतंत्र है। फिर एक पासे कहने लोकतंत्र का घाण हो गया, सानू दबी फिरदा मोदी, ठीक है मोदी घाण कर रहा देश, अं मनद सहमत है। तुम पंजाब कड़ा काम शुरू करता, उही 80-90 वाला काम शुरू करता, तो अपनी जवानी का खून पीना शुरू करता, मारने शुरू करते, ये वो जबर के खिलाफ लड़ाई है। मैं बार बार गल करदा भी नहीं ठीक है, भाना एक ये मसले के अहम मुद्दा बन गया, पर यह सारे नौजवानों की आवाज़ है यार, जो सा उत्थे बैठे डिब्रूगढ़ उन्होंने भी साड़ी आवाज़ बुलंद होनी चाहिए। क्यों नहीं होंगी बई कि मंत्री बाजे के वर्गे बेचारे यार NSA वाले आ जो होर जिन्ने नौजवान अंदर बंद आ एडा कि गुनाह करता से उन्होंने अमृत छका रहे गुरबाणी ना जोड़ रहे इतिहास ना जोड़िया जा रहा है, आया तुम कुछली दोगे यार चक के जो इतने लाया हुआ है इतने ही इस तरह ही रहेगा जिन्ना चिर पाना नहीं, जा फिर यह अज की कॉल से 5 बजे तक या 6 बजे उठ जाओ। नहीं नहीं देखो, ये सारिया जथेबंदियां बैठी कुछ आगू साहबान आ रहे हैं, जो फैसला होगा सारी मीटिंग करने तो बाद तय किया जाऊगा। प्रशासन लगातार गल चल रही है, जिड़िया भी गल्ला होनगियां सामने होनगियां, पर यह एक पासा होगा, ये समझ लो एक पासा होगा, ये बचाले लमकनी गल नहीं होनी, एक पासा हो जूगा। सो बिल्कुल एक पासा होगा, यानी कि कह रहे हैं भी भाना सिद्धू बिना शर्तों तो रहा होगा, बाहर बहुत वड्डा इकट्ठ है लोगों का, एक रोस दे वजों लोग पहुँचे हुए हैं, नौजवान खास तौर पर इन गिणती सारे जोड़े नौजवान ने। सो बाहर तस्वीर थोड़ा तो दिखावे, पर पैर तो चोट होने करके नहीं चलिया जा सकता, पर बहुत वड्डी गिणती दे नौजवान जोड़े है पहुँचे हुए हैं। सो हुण वेखना होगा भी प्रशासन के नाल जो गलबात होंदी है तो की भाना सिद्धू बिना शर्तों तो रिहा किया जाता है या फिर नहीं। सतनाम सिंह के नाल जगदीप सिंह थली, पंजाबी लोक चैनल।